रियेश रितेश वर्मा। रियांशी है, वो लड़की है। अच्छा रियांशी वर्मा, क्या हाल चाल है? लड़की नहीं है भाई, लड़का है। कितना दर्द हो रहा है, इनके दिल पे क्या गुजर रही होगी। यहाँ आएगा। अरे एक बंदा है वहाँ छोटी छत पे। भाई अरे एंड भाई यार एक निकल भाई, मुझे नहीं पता। वो कुछ पेपर साइन करने था, क्या हुआ? मैं पेन क्यों रख रही हूँ? कार्ड लगाओ, कार्ड लगाओ, कार्ड। I got supplies. प्रीता सही तुमने पेपर देकर दिए ना, कागज से दूर रहने की लीगल वार्निंग देकर रही है तुम्हें, और तुम मुझे बोल रहे हो कि तुम कागज से मिल रहे हो। अजी तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? Marked a location. कोई तो आया है भाई। हाँ अर्जुन, लेकिन तुम उससे नहीं मिल सकते, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। गन भी मिले तो सारे। अर्जुन प्लीज। नहीं सुन रहे हैं। जब भी तुम प्लीज बोल दो। हाँ। ऑफसेट। ऑफसेट तो यार पता ही नहीं भाई। रॉकेट लॉन्चर है मेरे पास यार, बंदा है पीछे। निकल भाई, ऊपर से जाओ। तू रिवाइव कर एक मिनट, तू रिवाइव कर। बहुत सही। कार्ड उठाओ पहले मेरा। जल्दी जा उसको यार तू का रिवाइव कर, नीचे रिवाइव। ऊपर है, ऊपर। देखो ऊपर आ तो जा यार यार, मिलेगा। ऊपर है। ऊपर आया, ऊपर आया। रिवाइव कर भाई। फटाफट जाओ तुम। ईगल भाई तुम फटाफट निकलो, कार्ड लगाने। मेरा तो बहुत ज्यादा लेग हो रहा है। वही सेम हो रहा है। पेटियां पेटियां किधर है ये बताओ तुम। 5 के एमओ चाहिए यार। तो आया तो तुम ऑफिस तो अरे घंटा
हमने फोन लगाओ घंटा मेरा पहले ठीक है फोन में ठीक है आगे आगे फोन लगेगा जो हमारे जो आओगे एक बार ना बच्चा कर लो बात है कर लो I got supplies. I got supplies. I got supplies. I got supplies. ईगल भाई M24 दे देना मेरे को। आरपीजी ले लो, आरपीजी ले लो। Watch out. Watch out. अरे नहीं थी, Marked an enemy's death crate. Death crate. कुछ नहीं। Marked an enemy's death crate. Enemy's death crate. अरे मैं तुमको ये बोल रहा हूँ, आरपीजी ले लो मेरे से। इधर आओ। एमो दो। Marked a location. अरे ना भाई आपने ये बोले तो मंत्री I got supplies. I got supplies. Let's go. आ जाओ बेटा। Let's go. Let's go. Get in the car. Get in the car. मेरी वो Marked a गाड़ी। vehicle. Marked a vehicle.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location. चलो चलो मैन पे Watch out! Watch out! मैन पे और कार्ड लगा के आओ फटाफट मारो शिट, नीचे गाड़ी है अरे उतर गए वो मरना तो दोनों को Marked a location. Marked a location.
चलो इससे से शुभारंभ कर दो। ये है कहाँ पे बेसिकली? चलेंगे कैसे वहां तक? अबे मुंडी शकल भी नहीं दिखा रहे वो लोग। लेवल 3 था बे उस पे। अब आएंगे। रुको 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 रुको। ओ शिट, पहले इधर देखो। अबे दिया है मैंने भी उसको। लेवल 3 है सालों पे। बीच वाली खिड़की पे है। मैन मैन मैन। मेरी वाली तो है साले पे। मैं देख भी नहीं रहे साले, बड़े ढीठ है यार। उसी पे चले गया। रुको तो वेट कर लेते थोड़ा। Watch out! Watch out! ड्रोन चलाया किसी ने? ये वहां कैसे पहुंच गए? Watch out! Watch out! हम्म Watch out! Watch out!
कुछ नहीं है। अब ले घूम के आओ पूरा। इस कोड हाउस में घुसा है। ईगल भाई मेरी स्क्रीन भी नहीं चल रही भाई, क्या बताऊं यार, ऐसे हाल हो रखे हैं। भाग के आ जाओ दीवार के पास पास। इस कोड हाउस में है। भाग के जो भाग के। भाई सही बता रहा हूँ, मेरी स्क्रीन भी नहीं चल रही। आ गया। रुको, रिकॉर्डिंग वापस ऑन करके We're the आया भाई। best. मुझे पता